अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ दाऊद गैराज। आज की वीडियो में हम करेंगे टोयोटा करोला ऑल्टिस 1.8 की फर्स्ट जनरेशन का परफॉर्मेंस टेस्ट। तो ये जो कार हमारे पास है ये टोयोटा करोला ऑल्टिस है, मैनुअल गियर में 2007 मॉडल, और इसमें 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आई है, साथ ये 1.8 इंजन आया है इसमें। अच्छा जी, इसमें 1cc इंजन इसमें ओरिजिनल आया और वही ओरिजिनल इंजन इस गाड़ी में है, पार्टिकुलर कार में भी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक दो चीज़ें आपको बता दूं कि ये जो हमारा परफॉर्मेंस टेस्ट होगा इसमें हम गाड़ी का साउंड टेस्ट करेंगे कि गाड़ी का जो है इंजन उसकी आवाज़ कैसी है, ठीक है। और उसके बाद उसका एक्सेलरेशन टेस्ट होगा और उसके बाद गाड़ी का ब्रेक टेस्ट की गाड़ी की ब्रेक परफॉर्मेंस कैसी है। ब्रेक्स का आपको बता दूं तो गाड़ी के अंदर 4 व्हील डिस्क ब्रेक्स आई हैं और ABS भी है उसमें साथ। अच्छा जी, एक चीज़ और जो कि मैं आपको बताना चाहता था कि आप वीडियो देखते हैं तो काइंडली वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि जो सब्सक्राइबर्स की रेशो है वो ऑलमोस्ट जो है 95% लोग वो हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, और जस्ट 5% लोग हैं जिन्होंने सब्सक्राइब किया है चैनल को, जो हमारे व्यूअर्स में से। अच्छा, और एक चीज़ ये कि अब हमने एक पैट्रियन पर भी अकाउंट बना लिया है, क्योंकि यूट्यूब की हमारी अभी तक मोनेटाइजेशन नहीं ऑन हुई। तो अगर आप हमें पैट्रियन पे सपोर्ट करना चाहते हैं तो पैट्रियन का लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप हमें पैट्रियन पे भी सपोर्ट कर सकते हैं। चलें, विदाउट एनी डिले वीडियो स्टार्ट करते हैं।